नमस्कार दोस्तों, बिफोर आई स्टार्ट दिस वीडियो आई विल हैव अ स्मॉल रिक्वेस्ट फॉर ऑल ऑफ यू दैट हुअर इज वॉचिंग दिस वीडियोज, माई रिक्वेस्ट इज दैट यू शुड वॉच देम इन अ ऑर्डर बिकॉज इट इज अज्यूम्ड इन सब्सिक्वेंट वीडियोज दैट यू हैव गेन्ड द नॉलेज विच हैज़ बीन शेयर्ड इन द प्रीवियस वीडियोज. सो प्लीज वॉच द वीडियोज इन द सीक्वेंस दे हैव बीन पुट ऑन द चैनल. Also, there's a request that you may open a small notebook or a diary in which you write the takeaways of each video. Over a period of 1 month, if you do this, you will be master on the subject. This is my promise to you. Now, coming to today's topic. Today's topic is rental yield and cash flow positive properties. Now I will be discussing only residential retail segment in this regard. Now first coming to the term rental yield. Rental yield is equal to net rent which you get from the property in 1 year in lakhs of rupees divided by the acquisition cost of the property again in lakhs. So basically numerator and denominator have to be in the same units. Into 100. Now this formula is of no consequence for property which are older than 5 to 7 years. The logic I have explained in my previous videos. Basically if you bought a property 20-25 years ago, obviously the rental yields will be high. But then in those cases, you will be better off using the current market valuation to take a decision what is to be done with the property. Now, the interest rates in the market presently are at 6.75 to 6.9% for most of the banks if you got a CIBIL score of more than 750 to 800. Now, if the rental yield where you are staying or which property you have is less than 2 to 2.5, you would be much better off staying on rent in those properties. Now I will tell that there are only two kinds of properties as per me which people buy. One is they buy for self use or they buy for investment or for rental yields. High rental yields, that comes under the category of investment. But then there are another category of people or properties which is the third category, which is that those properties do not fall in these two categories. Those property आप लोगों ने वैसे ही खरीद ली थी 2008-9-10-11 में जो property भाग रही थी, मेम साहब पीछे पड़ गई कि भाई आपके साढ़ू ने खरीद लिया है, चाचा जी के लड़के ने खरीद लिया, मेरे फूफा जी ने ले लिया, आप ही रह गए, बाय बाय बाय. उस चक्कर में बहुत लोगों ने ग्रेटर नोएडा में स्पेशली सरकारी मुलाजिमों ने, जितने भी प्राइवेट वाले थे उन लोगों ने, वो उतने नहीं फंसे हैं ग्रेटर नोएडा में जितने सरकारी लोग फंसे हैं 2009-10-11-12-13 में, बिकॉज दैट फोमो सिंड्रोम, फियर ऑफ मिसिंग आउट. सो वो वाली प्रॉपर्टीज थर्ड कैटेगरी में आती हैं. उन प्रॉपर्टीज में ना तो आपने रहना है, ना वो इन्वेस्टमेंट सेंस बनती, ना उनका एप्रिसिएशन आए, ना उनकी रेंटल यील्ड है. सो वेर एवर द रेंटल यील्ड इज लेस देन 4.5% और 4% लगा लो, you should not be owning that property. In share market parlance, it may be called as dividend yield, or if I reverse the ratio, it becomes P by E ratio. तो अगर एक property का, अगर suppose एक property आपकी 50 लाख रुपए की है, तो 20 साल में जितना एक साल का आज rent आ रहा है, वो property आपकी equivalent होनी चाहिए 50 years के. So, उसके लिए मेरे को साल का रेंट आना चाहिए 2.5 लाख, यानी महीने का 20,800 रुपीज के करीब, राउंड ऑफ टू 21,000. तो अगर आपकी किसी 50 लाख रुपए प्रॉपर्टी का 21,000 रुपए रेंट नहीं आ रहा है, आप उसको बेच दीजिए, क्योंकि वो प्रॉपर्टी अप्रिशिएट नहीं करेगी. मार्केट में जो वैल्यूएशन होते हैं किसी भी प्रॉपर्टी के, वो स्पेकुलेटिव होते हैं. बेचने वाला एक रेट बोलेगा, अगर खरीदने वाला वो रेट मानता है तो प्रॉपर्टी का वो रेट हो गया, क्योंकि रोज ट्रांजेक्शन्स नहीं होते हैं.
But what is real is rent. Rent is a real thing. You go to a society, वहाँ चार पांच लोगों से आप पूछिए तो rent plus minus 2-3 thousand fluctuate करता है for a same kind of apartment. And वो rent real है because उस rent को लोग हर महीने दे रहे हैं. आप अपनी property को 1 crore की बोल दो, 1 crore 10 lakh की बोल दो, बिक तो नहीं रही. आपके बोलने से तो रेट नहीं होता. जो मार्केट में खरीदार जितने पे मिलता है वो रेट है. एंड ये रेट फाइंड करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन रेंट फाइंड करना बहुत इजी है. सो अगर आपको प्रॉपर्टी बेचनी है चाहे खरीदनी है तो बॉल पार्क फिगर क्या लेके चलेंगे, ये 20 से 22 साल का फॉर्मूला आप लेके चलिए. अगर आप बेचने वाले हैं तो आप 23 तक खेच सकते हैं इसको. बहुत ज़्यादा आपने घर को अच्छा कर दिया तो 24 तक खेच सकते हैं. खरीदने वाले को एटलीस्ट 20 तक ले जाना चाहिए. इफ आई एम गोइंग टू बाय अ प्रॉपर्टी, रेडी टू मूव इन प्रॉपर्टी, मेरा एम होना चाहिए कि जितना उसका एग्जिस्टिंग रेंट है वहां का प्रॉपर्टी का, जो कि मैं आधे घंटे में पता कर सकता हूं वहां किसी भी लोकल ब्रोकर से या सोसाइटी में जो लोग रह रहे हैं, तो मुझे 20 ईयर्स का देना चाहिए. उससे ज्यादा मैं दूंगा तो मतलब द ओनर इज गेनिंग. वैसे मिल जाए तो 18 साल 19 साल भी बहुत ठीक रहेगा, 18-19 साल का रेंट पे मिल जाए, लेकिन वो नहीं मिलती, उतने पे नहीं मिलती. ठीक है, अब कैश फ्लो पॉजिटिव प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, कि अगर कोई प्रॉपर्टी पे मैं लोन लेके ही पूरी प्रॉपर्टी लूँ और वो जितना मेरा ब्याज जा रहा है साल का उससे ज़्यादा वो मुझे प्रॉपर्टी कमा के दे दे. फॉर एग्जाम्पल अगर लोन अभी इंटरेस्ट रेट्स हैं 6.7-6.8, राउंड फिगर 7 की मान के चलते हैं, छोटी प्रॉपर्टी की बात करते हैं, अफोर्डेबल हाउसिंग में है जैसे गुड़गांव में, तो लेट से 22-23 लाख की प्रॉपर्टी, पर कैलकुलेशन से 25 लाख की लगा लेते हैं, तो 25 लाख की प्रॉपर्टी अगर मुझे 8% देगी साल का तो मुझे कितना रेंट मिलेगा, 2 लाख रुपये. 2 लाख रुपये रेंट को अगर मैं 12 से डिवाइड करूंगा तो तकरीबन 17,000 रुपये रेंट आएगा. अगर 17,000 रुपये रेंट मुझे 25 लाख के फ्लैट से आ रहा है 2 BHK से पर मंथ, तो मैं बोलूंगा ये 8% हो गया. ठीक है, अगर मेरा लोन 6.7 है और मुझे रेंट मिल रहा है 8%, तो 1.3% कैश फ्लो पॉजिटिव प्रॉपर्टी होगी. और अगर मैं इस पे इनकम टैक्स रिबेट ले लूं अगर उस लोन पे, तो तकरीबन 1% और डाउन हो गया, तो 5.7% मेरा जा रहा है और 8% होगी. तो मैं ब्रेक इवन किस पे कर सकता हूं, अगर 6% यील्ड भी आई मेरी, 6% भी आई, तो 25 लाख का 6% इज 1.5 लाख. थोड़ा पेपर पेन रख लीजिएगा, मैं मुँह ज़बानी कैलकुलेशन कर रहा हूँ, थोड़ा मैथ अच्छा है, आप लोग अपना पेपर से कर लीजिए जिसका नहीं अच्छा है, अदरवाइज मोटा मोटा सरल गणित बता रहा हूँ. तो 6% अगर आपको 25 लाख का 6% होता है जी 1.5 लाख रुपया. 1.5 लाख रुपया अगर आपका प्रॉपर्टी से आ रहा है 25 लाख की प्रॉपर्टी से, तो वो महीने का यानी 12,500 रुपये रेंट है. क्या 25 लाख की प्रॉपर्टी से 12,500 रुपये का रेंट आ रहा है, ग्रेटर नोएडा में तो नहीं आ रहा, मोहाली में तो नहीं आ रहा, हिंजेवाड़ी में तो नहीं आ रहा, हैदराबाद में तो नहीं आ रहा, गच्ची बोली में तो नहीं आ रहा, बैंगलोर में मेरे को पता नहीं आ रहा है, चेन्नई में भी नहीं आ रहा, मुंबई में तो 25 लाख की खोली भी नहीं मिलती चौल में. तो मुझे एक जगह पता है जहाँ आ रहा है, आप आइए मिलिए, कॉन्टैक्ट कीजिए, ये हो रहा है, तो आई विल टेल यू अपॉर्चुनिटीज. तो इसीलिए कह रहे हैं कि रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ रियल एस्टेट का टाइम आ गया है. पूरे टाइम नकारात्मक उसमें नेगेटिविटी में रहने का कि रियल एस्टेट खराब है, क्योंकि पहले भी मैंने वीडियोस में बताया कि अगर आपकी बिक नहीं रही है या आप खरीद नहीं पा रहे हैं तो इसका यह मतलब नहीं है कि रियल एस्टेट खराब है. शेयर मार्केट में आपने 6 शेयर्स खरीदे, उनके रेट नीचे चले गए तो शेयर मार्केट खराब है. म्यूचुअल फंड ने रिटर्न्स नहीं दिए तो इक्विटी खराब है. पता होना चाहिए कि इस सेगमेंट में होना है, कब होना है, इसके लिए कंसल्टेशन की जरूरत है. आई कैरी आउट कंसल्टेशन इन रियल एस्टेट, आई कैरी आउट फॉर डिफरेंट सिटीज एज वेल, दो माय मास्टरी इज इन गुड़गांव एंड सुपर स्पेशलिटी इज ऑन द्वारका एक्सप्रेसवे. हाउएवर बाकी सिटीज, टॉप 7 सिटीज में भी MBBS लाइक तो मैं दे दूंगा, MD टाइप तो नहीं दे पाऊंगा राय वहां पे, पर मोटी मोटी तो मैं MBBS वाली दे दूंगा आपको, पुणे में, मोहाली में, ग्रेटर नोएडा में, नोएडा में, बैंगलोर में, हैदराबाद में. सो टॉप 7 सिटीज में आई विल बी एबल टू हेल्प यू इन दिस. नाउ व्हाट इज द टेक अवे, टेक अवे इज आप अपना रेंटल यील्ड कैलकुलेट कीजिए. अगर इफ योर प्रॉपर्टी 4-5 साल से कहीं नहीं जा रही है, ना तो रेंट्स बढ़ रहे हैं ना प्रॉपर्टी का रेट बढ़ रहा है, EMI पे EMI दिए जा रहे हो, तो इट इज़
हाई टाइम कि आप उसमें से निकल जाइए. उसमें से यू शुड नॉट थ्रो गुड मनी आफ्टर बैड मनी, लाइक वी से इन इन्वेस्टमेंट्स इवन इन इक्विटी मार्केट, कि डू नॉट थ्रो गुड मनी आफ्टर बैड मनी. वो एक गलती हो गई है, कब तक उसका करेक्शन और वेट करते रहेंगे. अगर वो पुरानी टेक्नोलॉजी से बनी हुई कंस्ट्रक्शन है, लोकेशन कोई हॉट नहीं है, बहुत सेंटर ऑफ सिटी में नहीं है, वहाँ आपने रहना नहीं है. वो प्रॉपर्टी इसलिए ली गई थी क्योंकि मेम साहब ने बोला था कि भाई छत होनी चाहिए, सब लोगों ने घर ले लिया तो आपको जो समझ आई उस टाइम पे आपने ले ली. लेकिन इफ इट इज नॉट वर्कड आउट वेरी वेल देन यू हैव टू एक्सप्लोर अदर अपॉर्चुनिटीज. सो अगर आपको किसी घर में रहना नहीं है और रेंटल यील्ड उसकी 3% आ रही है, 2.5 आ रही है, 2.25 आ रही है, तो उसको निकाल दीजिए बिकॉज प्रॉपर्टीज हैं. एंड हो सकता है आप 50-60 लाख रुपए का जो निकाले फ्लैट, उसमें आप 2-2.5 फ्लैट और खरीद लें एंड उस पर कैश फ्लोज बेटर हो जाए. तो इफ यू वॉन्ट टू नो सच अपॉर्चुनिटीज, यू मे प्लीज कनेक्ट विद मी और राइट इन द कमेंट सेक्शन. आई विल बी मोर देन हैप्पी टू हेल्प. इफ यू वॉन्ट अ डिटेल्ड कंसल्टेशन ऑफ 1 आवर, आई चार्ज नॉमिनल फीस फॉर दैट. फ्री में जो चीज़ मिलती है वो वैसे कभी अच्छी नहीं होती. अगर इफ यू गेट समथिंग फॉर फ्री देन यू आर द प्रोडक्ट, यू शुड रिमेंबर दिस. सो मार्केट में ये बताने वाले नहीं है. पिछले वीडियो में भी मैंने बार्बर और पीपल नीडिंग हेयर कट का एनालॉजी दिया था, तो यू मे वॉच दैट वीडियो ऑल्सो. सो एनी क्वेरीज रिगार्डिंग दिस रेंटल यील्ड एंड कैश फ्लो पॉजिटिव प्रॉपर्टीज, यू मे कनेक्ट एंड रीड रिच डैट पुअर डैट. रॉबर्ट कियोस्की फॉलोइंग द सेम प्रिंसिपल हैज एक्वायर्ड 6,500 अपार्टमेंट्स, बिकॉज वंस अ अपार्टमेंट स्टार्ट्स पेइंग फॉर इटसेल्फ देन इट विल पे फॉर इटसेल्फ ओवर अ ड्यूरेशन, यू कैन गो फॉर द नेक्स्ट वन ऑल्सो. सो दिस वे यू कैन एक्वायर मल्टीपल प्रॉपर्टीज. हमेशा ये मौका नहीं मिलता मार्केट में, अभी मिल रहा है, एक नीश सेगमेंट में मिल रहा है. फोन करिए, पूछिए, चेक करिए, ठोक बजा के पूछ कर. ऐसे हवाबाजी कुछ नहीं है कि वो मैंने बोल दिया तो है. आप आइए, देखिए, फोन पे पता करिए. सो दीज थिंग्स आर देयर. जस्ट बिकॉज किसी को पता नहीं है तो डजंट मीन दे डोंट एग्जिस्ट. सो ऑन दिस टॉपिक एनीबडी विल वॉन्ट टू आस्क एनी क्वेरीज टू मी, मोस्ट वेलकम. एंड इफ यू लाइक माई चैनल दे, बिकॉज इन द कमिंग वीडियोज आई विल बी शेयरिंग की डेटा पॉइंट्स ऑल्सो विच आई हैव अक्वायर्ड ओवर अ पीरियड ऑफ लास्ट 2-3 ईयर्स. दिस इज कॉन्क्रीट रिसर्च विद द नंबर्स आई विल बी कमिंग अप एंड दे विल कीप गेटिंग मोर इंटरेस्टिंग. सो इट इज अ रिक्वेस्ट दैट इफ यू लाइक वॉट आई हैव टू ऑफर, प्लीज सब्सक्राइब टू द चैनल. थैंक यू.